प्रखंड चुंगाई। दोस्तों, मैं आप लोगों से ये निवेदन करता हूँ, इस सामाजिक कार्य के लिए हम कड़ी धूप, भीषण गर्मी और तड़पती बारिश में, गरजती बारिश में हम लोग डटे हुए हैं। हम लोगों का कोई जिला प्रशासन सुध नहीं ले रहा है। भाइयों, ये सामाजिक, हम कोई अन्याय तो नहीं, गलत काम को लेकर आवाज़ तो नहीं उठा रहे हैं। सामाजिक कार्य है। हमारा गांव आज़ादी के 73 साल बीत जाने के बाद भी मूलभूत सुविधाओं से वंचित है। जनप्रतिनिधि एवं जिला के आला अधिकारी इस गांव को, हम तो यही न कहेंगे कि कौनी नज़र से देखते हैं, क्योंकि 7 दशक बीतने के बाद भी हमारे गांव में मूलभूत सुविधा नहीं है। अतः आप लोगों से हम ये अनुरोध करते हैं कि भाइयों, इस आवाज़ को इतनी बुलंदियों से उठाओ कि हमारे गांव का, हमारे इस सामाजिक मुद्दे का सर्वांगीण विकास हो सके। मैं अशोक यादव। हाँ मंटू यादव, अपना विचार रखिए। मैं चुंगाई, बक्सर जिला चुंगाई प्रखंड में हम लोग 24 तारीख से धरना पर बैठे हैं। जो हमारे आवाज़ को, जो भी यहाँ के अधिकारी हैं, सिर्फ बात सुनकर अपने अपने काम में लग जा रहे हैं। हमारे जो नल विभाग के जो भी आवाज़ उठाए हैं, इनके खिलाफ कोई सुनवाई नहीं हो रही है। और आज बारिश भी हो रही है। हम लोग अपने धरना स्थल पर इसी बारिश में बैठकर अपने धरना को काफ़ी महत्वपूर्ण ढंग से समाज के प्रति लेकर चेष्टा रखते हुए उनको न्याय दिलाने के लिए अपने हक की लड़ाई लड़ते हुए धरना स्थल से उठकर किसी दूसरे जगह नहीं जा रहे हैं। हम बारिश में भींज रहे हैं। चलिए ठीक है। तो दिनेश जी, आप अपना बारे में, इस धारणा के बारे में क्या कहना चाहते हैं? जी देखिए, हम लोग जैसा विज्ञापन दिए थे, पिटीशन दिए थे, उस पर कार्रवाई नहीं हुआ और आज धरना का चौथा दिन है। चौथा दिन भी हम लोग डटे हुए हैं। और रात में जैसा, जिस तरह से रात में हम लोग को प्रॉब्लम हो रहा है, सिक्योरिटी का व्यवस्था नहीं है, पानी का अच्छा शुद्ध पानी का व्यवस्था नहीं है। तो आज तो आप देख रहे हैं, जैसा कि आप दिखा रहे हैं कि यहाँ पर बारिश हो रही है। बारिश में भी हम लोग डटे हुए हैं और हम प्रशासन को चेतावनी देना चाहते हैं कि बारिश हो या ओला पड़ जाए, कुछ भी हो जाए, हम अपने मुद्दे से हटने वाले नहीं हैं। और जब तक हमारी समस्या का निदान नहीं होता है, तब तक हम यहाँ धरने से हटने वाले हैं। और अटल रूप से बारिश हो जाए, कुछ भी आंधी तूफान आ जाए, हम लोग यहाँ पर डटे रहेंगे अपने सभी साथियों के साथ। और मैं तमाम लोग से भी अपील करना चाहूँगा कि आप अपने हक के लिए लड़िए, आप अपने स्कूल के लिए, हॉस्पिटल के लिए लड़िए, अपने आवाज़ को बुलंद कीजिए, ठीक ना। और आप लोग से यही निवेदन है कि आप वीडियो को शेयर करते चलिए और हमारे हाथ को मजबूत कीजिए। आपसे हमें सहयोग कीजिए, अपना आशीर्वाद बना के रखिए। जय हिंद, जय भारत। चलिए हरेंद्र भैया, अपना विचार रखिए, क्या करना चाहते हैं आप? बक्सर जिला के चुंगाई प्रखंड के परिसर के अंतर्गत हम लोग नचाप पंचायत पड़ता है। उसके अंतर्गत हम लोग का भादी एक गांव है, जहां की हम लोग का नल जल योजना के लिए हम लोग अनिश्चितकालीन धरना पर हम लोग बैठे हुए हैं। वहां ना अभी तक रोड है, ना वहां कोई अभी तक 7 निश्चय के अंतर्गत कुछ काम हुआ है। हम लोग का जिला प्रशासन और माननीय मुख्यमंत्री जिससे हम लोग यही आग्रह कर रहे हैं कि हम लोग का ना कोई सुरक्षा मुहैया किया गया है अभी तक, ना अभी तक आगे की कोई ठोस कार्रवाई उस पर हुआ है। और आप जहां भी भाइयों बंधुओं हमारे हम लोग का वीडियो का आप लोग देख रहे तो अधिक से अधिक शेयर कीजिए और हम लोग का समर्थन कीजिए कि हमारे गांव का अच्छा से विकास हो सके। और उसके अलावा और जहां नहीं विकास हुआ है, वहां प्रशासनिक पहल बढ़िया तरीके से हो और उस पर अमल किया जाए और आगे की कार्य को देखते हुए वहाँ प्रगति लाया जाए। बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए रवि यादव, आप बोलिए, क्या कहना चाहते हैं? हम भादी नरेश रवि यादव यही कहना चाहते हैं कि हम बालक अरियाव पंचायत के रहने वाले बारिश में भी डट कर धरना स्थल पर बैठे हैं। कोई शासन प्रशासन सुनवाई नहीं कर रहा है। आराम से घर में या ऑफिस में बैठकर कलम चला रहा है। कोई हम लोग के प्रति ध्यान नहीं है। इन लोगों के हम लोग 2 दिन के अंदर में नहीं कोई सुनेगा तो हम लोग पूरे अपने रंगरूप बालक को लेकर के पूरा हड़ताल मचाएंगे, भूख हड़ताल पर बैठेंगे और पूरा तबाही मचा सकते हैं हम लोग। सरकार चली गई है लेकिन हम लोग के घर का लाठी नहीं गया है, पूरा तबाही मचा सकते हैं। ठीक है, यही सब चंद बातों को हम लोग विराम देते हैं और हम लोग यही आग्रह करेंगे प्रशासन महोदय से कि हम लोग का इस सही बिंदुओं पर विचार रखते हुए त्वरित कार्रवाई करने की कृपा प्रदान किया जाए। हम पूरा ग्रामीण जनता के तरफ से हम लोग बहुत हम लोग शुभकामनाएं और आशीर्वाद। यहाँ पे दिखाइए, सब भीगा हुआ है। यहाँ पे दिखाइए ना, कपड़ा उपड़ा सब दिखाइए। हम लोग किस तरह ये किए हैं, आप लोग बोलते रहिए। देखिए ये सब देखा जाइए। हम लोग कैसे रह रहे हैं की जगह नहीं है। हम लोग का न रहने का न कुछ सुरक्षा मुहैया है। हम लोग लोकतांत्रिक तरीके से अपना हम लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं।
इसको आप पूरा गंभीरतापूर्वक दिखाया जाए कि किस माने बेहाल इतना बदहाल स्थिति है, उसके बावजूद भी हम लोग अपने धरना पर डटे हुए हैं। बड़ी मेहनत करके हम लोग चाहते हैं कि अधिक से अधिक हम लोग का क्षेत्र का विकास हो सके, मगर किसी का इस पर कोई पहल नहीं हो रहा है। और पहल जब तक नहीं होगी जब तक विकास अधूरा रहेगा। इसलिए हम लोग का अभी आज इतना बारिश में जाकर गांव के रोड के दशा देख लिया जाए। बिल्कुल अब वहाँ हम लोग पैदल आने लायक नहीं है कि हम लोग प्रखंड परिसर में देखो प्रखंड परिसर का दिखाओ ना, देखिए रास्ता है, ये प्रखंड का देखिए रास्ता है। रवि जी ये देखिए प्रखंड का रास्ता है। देखिए यहाँ पर पानी जल जमा हो गया। यहाँ पर वीडियो साहब रहते हैं, सीओ रहते हैं, और यहीं पर स्वास्थ्य केंद्र दिखा दीजिए। चूता है इसमें, देख लीजिए। थोड़ा स्वास्थ्य केंद्र भी दिखा दीजिए, स्वास्थ्य केंद्र के आगे दिखा दीजिए। देखिए ये स्वास्थ्य केंद्र है। एक ब्लॉक का स्वास्थ्य फोकस केंद्र करो है। हमारे। देखिए यहाँ पर स्वास्थ्य केंद्र देखिए चल रहा है, उसके सामने देखिए कितना जल जमाव है। आप सोच सकते हैं किस तरह से सरकार सीरियस है। थोड़ा सा पानी हुआ, देखिए बारिश में पूरा पानी भर गया। जब प्रखंड परिसर का ये हाल है तो सोचिए गांव का, उस भादी गांव का क्या हाल होगा। जहाँ की बिल्कुल रोड सड़क है ही नहीं, वहाँ 7 निश्चय का अंतर्गत तो मैंने धरातल पर कुछ काम ही नहीं हुआ। हम लोग पाना पर सुने थे कि हम लोग उसका मांग करने आए हैं। इनकलाब आएगा, इनकलाब पूरे भारत में क्रांति मचेगा। ठीक है, सभी नौजवान साथी इस जय हिंद, तरीके जय